ख्याल करें, विच इज लाइक आई सेड अर्लियर दैट यू नो एक्साइटिंग न्यू पेरेंट्स आर हैपनिंग एंड हाउ डिड यू गाइस फील व्हेन यू हर्ड फर्स्ट कि एक्चुअली इनके साथ ड्रामा है या इनके साथ ड्रामा है, तो व्हाट वाज द फर्स्ट थिंग दैट केम इन योर माइंड? Oh, you want me to go first? ये सारा honesty मेरे पे आ गया ना. I माफ कर दे, मैंने काम बहुत कम देखता हूँ मैं लोगों का, तो मैं I hadn't like seen much of it except I had seen like you know no I'd seen like trailers for a film that had come before and all of that stuff. And for me actually मुझे ज़्यादा मज़ा आता है जब मुझे ना पता हो कि जो अगला इंसान है वो how they are, how they act, what they how they take their craft and everything. So it makes me very curious and excited. So लेकिन पहली जो चीज आई थी वो इमीडिएटली आई थी दैट ओ इट्स आई बिलीव आई हैव समवट ऑफ एन एनिमेटेड फेस एंड आई थॉट दैट ओ मावरा इज आल्सो समवन हु हैज समवट ऑफ एन एनिमेटेड फेस. आई सी दैट ऑब्वियसली इन अ गुड सेंस, यू नो, लाइक कुछ चेहरे होते हैं जो दैट आर वेरी इमोटिव, वेरी एक्सप्रेसिव, चेहरे बात करते हैं, आंखें बात करती हैं. सो जितना मैंने इनको देखा हुआ था उसके हिसाब से मुझे था इट माइट बी वेरी इंटरेस्टिंग टू यू नो लाइक डू the rom-com scenes together where you have like these two people and इन्होंने जो मुझे बताया कि ज़्यादातर काम इन्होंने as such इतना इस side का नहीं explore करके देखा था, so that even you know for me it was even more exciting. So but yeah I did really look forward to it and most of the people I met by the way did say to me that she is very professional and hands down खैर मेरा तो छोटा ऐसा experience ही रहा है but the most professional you know like actor that I worked with for sure. I'm saying textbook professional matlab wo continuity ki aur zara textbook professional khatam nahi hai. textbook ka matlab hai ki itna zyada ki continuity ki checklist pe bani hui hai jo lal pen se tick kori aur main keh raha hu ki yaar zara scene te padhai yaar agge ki ho raha chal sahi hai agge aur yahan full prep ho rahi hai student in me comes you know yeah So when I heard that, so I've had this history of working with new people, you know, and I've always, I remember a time when I was going, you know, it was my first serial after a long time where I was going for a newcomer. So people around me were very okay, nahi, you should work with established actors, this, that. I personally, because it just so happened that back to back, I worked with, you know, fresh actors who were just maybe in their first serial or second, mostly first. मुझे लगता है कि फ्रेशनेस आती है टेबल पर क्योंकि हर किसी के काम करने का तरीका अलग होता है. आई डोंट थिंक ही वर्क्स इन द मैनर हाउ यू नो वी लाइक देयर इज अ सेट पैटर्न ऑफ वर्किंग ऑन सेट्स. ही डजंट नो दैट, सो व्हेन ही डजंट नो दैट ही विल ब्रिंग फ्रेशनेस, ही इज बाउंड टू ब्रिंग फ्रेशनेस. सो आई थिंक वो मेरे लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि दैट कीप्स मी ऑन माई टोज, यू नो, फ्रेश एनर्जी, यू हैव टू ब्रेस योर सेल्फ, यू डोंट नो व्हाट्स कमिंग योर वे. So I think and with the way he performs also it's very organic, it's not like line ready yeah, natural line bolni shuru kar di. So I think that also helps me, and because I was also you know going into this zone for the very first time, like he said, I've never done characters which are like really like OTT, so I'm also scared. Why this is an OTT character? I mean, yeah, compared to my characters, it would be extremely OTT, I would think. But maybe it's just me. मुझे लग रहा है कि I mean, yeah, you could say, but उस time पे maybe I wasn't even taking it very seriously in the sense कि मैं कौन सा कैरेक्टर, ओ मैंने अब ये किया और अब मैं ये कर रही हूँ. राइट नाउ इट्स लाइक आफ्टर ज़िमल एंड रिश्तीना, एवरीवन हैज देयर आईज ऑन मी कि क्या हो रहा है नेक्स्ट. आई हैड अ लॉट ऑफ प्रेशर कि ये कैरेक्टर मुझे करना चाहिए कि नहीं, इज इट द राइट कैरेक्टर टू डू. बट देन आई थॉट कि अगर इतना डर लग रहा है कैरेक्टर से तो माइट इज वेल डू इट. हो सकता है कि डर की कोई वजह होगी, मे बी इट्स नॉट अ फेमिलियर टेरिटरी फॉर मी, यू नो, टू गो एंड परफॉर्म ट्रेजिक सीन्स और यू नो टू हैव लाइक अ ट्रेजिक लव स्टोरी और लाइक ऑफकोर्स रिश्तीना वॉज वेरी न्यू फॉर मी एज वेल. लेकिन कुछ चीजें होती हैं जो आपकी बस यू नो किटी में कुछ ट्रिक्स पड़े होते हैं और आप उनको यूज और री यूज करते हैं बढ़ा चढ़ा के. लेकिन इसमें मेरे पास कुछ नहीं था. लाइक व्हेन आई केम टू दिस सेट अदर देन द कंटिन्यूटी चार्ट आई डिड नॉट, यू नो, द रीजन व्हाई आई प्रेप्ड सो मच ऑन पेपर वाज बिकॉज़ आई वाज रियली रियली स्केयर्ड एंड देन आई थिंक के इट वाज अ गुड स्केयर. पता नहीं है डर की केड़ा डर सी अंदर ते आ गए ते एंड जोड़ना है ये यू करो ये यू करो. नो आई मीन आई थिंक
when you step out of your comfort space and a territory, like you said, which is unknown, you know, ambiguity hai, samajh nahi aa rahi, usme growth phir bahut imminent hoti hai. Allah kare. And then you either, you're going to soar through it or you're going to plummet and you're going to feel, yaar. She did soar through. Kya hoga zyada zyada ki I'll fail at this attempt. So I thought I'm ready to take that chance instead of just hiding ki ye characters mere karne ke nahi hai. You know, I thought ki करके देख लेती हूँ, जस्ट शॉर्ट सीरीज करके देखती हूँ क्या होता है, क्या हो जाएगा, फेल हो जाऊंगी तो सो व्हाट. सो इट्स टेंटेटिवली कॉल्ड लेट्स ट्राई मोहब्बत, राइट? यस, छह एपिसोड्स हैं. हाँ, मतलब मे बी ऑन एयर 7-8 हो जाए, बट ज्यादा से ज्यादा 7-8, ऑन पेपर 6. ऐसा भी हो सकता है 6 हो और फिर 20 ऑन एयर हो, 7 जब 16 के 40 हो सकते हैं तो 6 के 20 भी हो सकते हैं, लेकिन होपफुली ऐसा नहीं होगा. अल्लाह ना करे. We hear that it's being shot and being made on the lines of a Ramzan drama. मुझे नहीं पता कि रमजान में आएगा अभी फिलहाल या नहीं आएगा, पर जो रोम कॉम ड्रामे हम यूजली रमजान में देखते हैं उस फॉर्मेट के ऊपर. Is it always like that कि रोम कॉम सिर्फ रमजान में आते हैं? नहीं, ज्यादातर मतलब रोम कॉम आते हैं बट रमजान में सिर्फ रोम कॉम आते हैं. सो गोइंग बाय दैट, आप लोगों का जो आपस में इंटरेक्शन है ऑन स्क्रीन, वी बिलीव दैट यू गाइज आर मैरिड इन द ड्रामा. Yeah. Is that true? Yeah. You can reveal that? Yeah. I guess. Yeah. Now that you know and you've said it, हम इतनी जल्दी नहीं perform कर पाएंगे कि हमें नहीं पता. So let's try मोहब्बत में. मोहब्बत try क्या कर रहे हैं आप लोग? कैसे कर रहे हैं try? क्योंकि शादी तो हो गई भी already. ऐसे बताएं कि बताएं भी. यू नो, शादीशुदा लोग आपस में मोहब्बत. इसीलिए पूछ रहा हूँ ना. Yes. I think शादीशुदा लोगों को one would assume कि हो गई होगी ना मोहब्बत. नहीं, एक्चुअली तो यही वो लेयर्स हैं. नहीं, यही वो लेयर्स हैं जो आप एक्सप्लोर कर. हाँ, इट्स आई मीन यू'ड हैव अ लॉट टू लर्न. यू'ड हैव अ लॉट टू लर्न और यू'ड हैव अ लॉट टू लर्न. यू'ड हैव अ लॉट टू लर्न. नहीं, अब ये डिप्लोमेटिक. नो, बिकॉज़ ही सेड शादीशुदा का मोहब्बत से क्या मतलब. हेलो, मैं कहा मोहब्बत तो हो गई. आई एम अज्यूमिंग कि मोहब्बत. मोहब्बत सिर्फ होती थोड़ी है. मोहब्बत इज अ प्रोसेस, वो रोज होती है. इट्स लाइक अ ongoing thing. अच्छा, ये बड़े एक अजीम शख्स ने कहा था. क्या कहा था उसने? मोहब्बत है क्या चीज, तुम हमें समझाओ. तो मैं आप चाहती हूँ आप दोनों बताएं मोहब्बत क्या चीज है. ये तो I think he'd be able to tell better. इंटरव्यू का पिछला पार्ट लगना है ना, मैं तो उसकी लाइट में कह रही हूँ. इन्होंने बहुत वो तो इन्होंने बहुत अच्छा समझाया था. इट्स आई मीन सी देयर्स सो मेनी. पहले आपको लगता है एक डिस्कवरी होती है मोहब्बत की. यू नो, you're actually innately, like I said before as well, you're always chasing it. आपके जितने relationships होते हैं, जब से आप दुनिया में पैदा होते हो, आपका माँ के साथ, बाप के साथ, फैमिली के साथ मोहब्बत ही होती है. स्कूल जाते हो, दोस्त बनते हैं, मोहब्बत होती है. एंड देन इवेंचुअली जब आप थोड़ा सा कॉन्शियसनेस आपकी जैसे इवॉल्व करती है, तो देन यू एक्चुअली स्टार्ट फॉलिंग इन लव विद समवन इन डिफरेंट वेज. तो आई थिंक हम एक्चुअली तो सिर्फ ये ही सीख कर रहे हैं कि जब हम जो जिंदगी में काम करें, एंड पे आके वी हैव यू नो वी कैन सेलिब्रेट दैट विद समवन, विद द पीपल वी लव. एंड इफ यू लुक एट इट लाइक दैट, तो वो जो एवोल्यूशन भी होती है ना डेफिनेशन ऑफ लव की एक इंसान के लिए, कि स्कूल में क्या लगता है आपको, क्या है कॉलेज में क्या लगता है, एंड देन एज योर प्रैक्टिकल लाइफ बिगिंस, और फिर कुछ इंसिडेंट्स आपके साथ होते हैं, यू फेल एट लव एज वेल, देन दैट चेंजेस द मीनिंग ऑफ लव फॉर यू. Then it changes your personality as well. तो इतनी ज़्यादा एक multi-dimensional layered चीज़ है. Yet at the same time, it's also something that's very cliche. You know, it's just it's freedom, it's care as well, it's empowering someone as well, someone you love. So it's just a lot of things all together. कभी भी कोई एक इंसान के लिए डिफरेंट मीनिंग और मायने होगा लव का, किसी के लिए डिफरेंट होगा. हम जो एक्सपीरियंसेस के थ्रू गुजरते हैं उसमें से हम अपना मायने खुद ही निकाल लेते हैं. खूबसूरत बात की. बाबरा, आप क्या कहना चाहेंगे? मोहब्बत क्या है, प्यार क्या है? पिछला पार्ट नहीं हुआ ना, वरना मैं रिपीट कर देती हूँ. एक्चुअली आई डू बिलीव इन व्हाट आई सेड अर्लियर, दैट टू बी योर एब्सोल्यूट authentic self with someone, it's nearly impossible, I would think. And you know, I would not I would not think it's love if you can't really be your absolute true self, which of course includes freedom and you know. But I also think life is so complicated and complex, love should be easy.